الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. بزرگو بھائیو اور عزیزو, محترم خواتین, ماؤں, بہنوں اور بیٹیوں, اللہ تعالی نے یہ دنیا اس طرح کی بنائی ہے کہ اس سے قیامت تک کے تمام انسان فائدہ اٹھا سکتے ہیں, اپنی زندگی کا سامان حاصل کر سکتے ہیں, اور اسے اسی طرح ہونا چاہیے. اس لیے فرمایا کہ اللہ ہی کی ذات ہے جس نے تمہارے لیے وہ تمام چیزیں پیدا کی جو زمین کے اندر ہیں. ظاہر ہے کہ زمین کے اندر پانی بھی ہے, اس کے اوپر ہوا بھی ہے, اس کے اندر معدنیات بھی ہیں, اسی سے غلہ بھی نکلتا ہے, درخت اور پہاڑ بھی ہیں, پودے ہیں, دنیا کی جتنی چیزیں ہیں یہ سب اللہ تعالیٰ نے پیدا کی ہیں اور تمہارے لیے پیدا کی, تمہارے فائدے کے لیے پیدا کی. اور ایسا نہیں ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو زمین پر بسا دیا اور اس کے رہنے سہنے کا کہیں کوئی انتظام ہی نہ کیا ہو, یہ بات نہیں ہے. ایک جگہ فرمایا وَسَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مِنْهُ, اللہ تعالی نے مسخر کر دیا ہے. مسخر کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالی نے یہ دنیا ایسی بنائی ہے کہ آدمی اس سے فائدہ اٹھاتا ہے. مسخر کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ دنیا پر, یہ زمین آسمان پر اللہ انسان کا حکم چلتا ہے, نہیں, بلکہ اللہ تعالیٰ نے یہ دنیا ایسی بنائی ہے کہ انسان اس سے فائدہ اٹھا سکتا ہے. تو فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے مسخر کر دیا ہے وہ ساری چیزیں جو زمین میں ہیں اور آسمانوں میں ہیں, اپنی طرف سے. یعنی ایسا نہیں ہے کہ اس کے مسخر کرنے میں کسی دوسرے کا کوئی حصہ ہو, یہ صرف اللہ ہے. اس نے اپنی طرف سے یہ دنیا ایسی بنائی ہے کہ انسان اس سے فائدہ اٹھاتا ہے, اور اسے اٹھانے کا حق بھی ہے. اور ایسی یہ دنیا ایسی نہیں ہونی چاہیے کہ اس سے انسان, کوئی آدمی تو فائدہ اٹھا سکے, کوئی فائدہ نہ اٹھائے. یہ سب کے لیے اللہ تعالیٰ نے پیدا کی ہے,
और जब से इंसान अल्लाह ताला ने आदम को भेजा उस वक्त से कहा कि जमीन में रहो और खाओ और पियो। एक जगह फरमाया वलकद मक्कन नाकुम फिलर्स वो जालना लकुम फीहा माइश खलील अम्मा तजब करूं, हमने तुम्हें जमीन में जगह दी है, इख्तदार दिया है जमीन में, तुम्हें ताकत दी है, बेबस नहीं बना के भेजा है कि तुम कहो कि कुछ नहीं हो सकता यहां। तुम्हें अल्लाह ताला ने जगह दी है, ताकत दी है, इख्तदार दिया है जमीन पर, और यहां रहने का सामान भी किया है, और ऐसे आदमी कुछ की भी मौकफ उसने फराहम किए हैं कि आदमी अपने असबाबे मईशत तलाश भी कर सकता है यहां। ये नहीं कह सकता आदमी कि मेरे लिए कोई जगह नहीं है यहां। इंसानों की आबादी कहा जाता है कि 7 करोड़ नहीं 70 करोड़ भी हो जाए तब भी यहां उसके रहने का इंतजाम अल्लाह मियां ने कर रखा है, 7 अरब बताई जाती है, लेकिन इससे फर्ज कीजिए 10 गुना भी बढ़ जाए तब भी ये जमीन अपने खजानों के साथ मौजूद रहेगी। और जगह कुरान ने फरमाया कि अल्लाह के पास वयन मिन शयइन इल्ला इंदना खजाइनु वमा नुनज्जिलुहु इल्ला बिकदरिन मालूम, अल्लाह के पास तो हर चीज के खजाने हैं, अलबत्ता वो थोड़ा थोड़ा दे रहा है, खजाने खत्म नहीं हो गए कि आदमी कहे कि अब अल्लाह कहां से आएगा, पानी कहां से आएगा, इंसान कैसे रहेगा। तो कहा कि जमीन में अल्लाह ताला ने तुम्हें बसाया है और तुम्हारे रहने का यहां सामान भी किया है और इसके भी मौके दिए हैं कि तुम दौड़ धूप करके कुछ हासिल कर सकते हो। तो ये जमीन अल्लाह ताला ने इसलिए बनाई है और यहां ऐसे असबाब रखे हैं कि इंसान इससे फायदा उठा सकता है और उसे फायदा उठाने का हक है। कोई शख्स ऐसा कोई कानून नहीं बना सकता, न बनाना चाहिए, न उसे इसका हक है, वो कहे कि यहां की नियमतों से मैं तो फायदा उठाऊंगा दूसरा फायदा ना उठाए, और यह सरासर जुल्म होगा। और कोई कानून दुनिया का ऐसा बनता है तो जाहिर है कि वो जुल्म है, एक आदमी जालिम होगा और दूसरा मजलूम होगा। कुरान कहता है कि नहीं, ये सारी दुनिया तो सारे इंसानों के लिए है, सब इससे फायदा उठा सकते हैं, उनको उठाने का हक है ये। और ये दुनिया ऐसी अल्लाह ताला ने बनाई है, कहा कि इससे फायदा उठाओ, फायदा उठाओ, कोई रुकावट नहीं है। जगह फरमाया अल्लाह ताला ने ये जो जमीन के अंदर जेब व जीनत रखी है ये किस लिए है, इसलिए रखी है कि इंसान इससे फायदा उठाए। जगह फरमाया कुल मन हर्रमा जीनत अल्लाह लती अखरज अली इबादी और तय्यिबात मिन रिज़्क, कहा बताओ किसने हराम किया है ये जो जेब व जीनत दुनिया के अंदर है। देखिए जेब व जीनत का लफ्ज इस्तेमाल हम उस वक्त करते हैं जब असल जरूरत से ज्यादा हो वो। तो फरमाया कि दुनिया के अंदर जो जेब व जीनत है, आदमी अच्छा रहना चाहता है, खुशहाल रहना चाहता है, बेहतर जिंदगी गुजारना चाहता है, तो फरमाया ये जेब व जीनत हमने दुनिया के अंदर रखी है इंसान के लिए, इसे किसने हराम किया, और जो हलाल चीजें हमने पैदा की है उसे किसने खत्म किया, किसने इसका हक दिया। पैदा तो हमने किया है और हम कहते हैं कि फायदा उठाओ, तो बताओ किसने इसे हराम किया। उन्होंने कहा कि बहुत से लोग ये समझते हैं अल्लाह वालों को तो इससे बचना चाहिए, तो कुरान ने कहा नहीं, ये तो ईमान वालों ही के लिए पैदा की गई है, असलन आखिरत में तो सिर्फ उनके लिए होंगी, इस दुनिया में असलन ये अल्लाह वालों ही के लिए पैदा की गई हैं, नेक लोगों ही के लिए पैदा की गई हैं, उन्हीं लोगों के लिए पैदा की गई हैं जो अल्लाह का नाम लेते हैं, उसकी बंदगी करते हैं, उसके अहकाम पर चलते हैं, उन्हीं के लिए पैदा की गई है ये चीजें। ये और बात है कि और लोग भी फायदा उठाते हैं इससे, अकयामत में यकीनन अल्लाह वालों ही के लिए होंगी पाकीजा चीजें। तो फरमाया अल्लाह ने तो हराम नहीं किया है ये जेब व जीनत जो दी है, ये दुनिया के अंदर जो खुशहाली तुम्हें नजर आती है अहले ईमान ही के लिए है ये। फिर उसके साथ एक बात ये भी बताई, देखो इतनी बहुत सी चीजें अल्लाह ताला ने दुनिया में रखी हैं, आदमी उनको शुमार करना चाहे तो शुमार भी नहीं कर सकता।
एक जगह फरमाया वह आता कुम मिन कुल्ली मा साल तुमो वही तौदून मतलब सुहा, तुमने जो मांगा वो दिया अल्लाह ने। ये नहीं कह सकता कोई भी जानदार और इंसान तो बिल्कुल ही नहीं कह सकता कि मुझे पैदा किया मेरी जरूरत पूरी नहीं हुई। कहा कि तुम्हारी फितरत तुम्हारी तबीयत जो चाहती है अल्लाह ने वो दिया पैदा करने के साथ। और क्या क्या शुमार किया जाए, अल्लाह ने इतनी नेमतें दी हैं क्या तुम शुमार करना चाहो तो शुमार नहीं कर सकते। वही इन तवद्दु नियामत अल्लाह ही लहतो सुहा, कोई कैलकुलेटर दुनिया का ऐसा नहीं है जो गिन के बता दे, हिसाब करके बता दे अल्लाह की इतनी नेमतें हैं। आदमी अपने जिस्म का हिसाब नहीं कर सकता, माहौल का हिसाब नहीं कर सकता, अपने घर की नेमतों का हिसाब नहीं कर सकता, बाजार की नेमतों का और जमीन आसमान में जो नेमतें फैली हुई हैं कौन इसका हिसाब कर सकता है। कहा कि इसका तुम शुमार भी नहीं कर सकते, जो मांगा दिया है अल्लाह ने। अब फिर दूसरा कर्म उसका यह है, उसने कहा इन सबसे फायदा उठाओ, चंद चीजें हराम की, हजारों लाखों करोड़ों अरबों खरबों चीजें हैं जिससे इंसान दुनिया में फायदा उठा रहा है। कहा कि सिर्फ चंद चीजें उसने हराम की। अगर फर्ज कीजिए किसी को हजारों रुपये दे दें और उसके बारे में कहा जाए कि सर इसमें से एक रुपया तुम जो है इस्तेमाल नहीं कर सकते, तो उसका शुमार भी नहीं करेगा वो। तो कहा कि इतनी जो नेमतें दी गई हैं इसके साथ साथ अल्लाह ताला ने चंद चीजें तुम्हारे लिए हराम की। कुरान ने एक जगह फरमाया क्या हराम की है, जगह जगह उसकी तफसील भी है। मिसाल के तौर पर उसने कहा, अल्लाह ताला ने कहा है मुर्दार मत खाओ और खून ना इस्तेमाल करो, इंसान का खून जानवर का खून किसी का भी खून इस्तेमाल ना करो, या शराब ना पियो। हर शख्स जानता है कि ये चीजें जो हराम की गई हैं वो हमारे ही फायदे के लिए हैं। अगर इंसान इनको इस्तेमाल करेगा, आदमी इस्तेमाल करेगा, मुर्दार को खाएगा, खून इस्तेमाल करेगा, शराब इस्तेमाल करेगा तो तबाह होगा। और इसी तरह कहा लहमल खिंजीर, अल्लाह ने क्या है खिंजीर को हराम किया है, सुअर को हराम किया है, सुअर का गोश्त हो या उसकी कोई भी चीज हो उसे इस्तेमाल नहीं कर सकते तुम। और ऐसे क्या हराम किया है अल्लाह ताला ने, वो मां वही लभी नहीं गैरुल्ला, जान बुतों के नाम से या गैरुल्ला के नाम से जो जानवर जबाह किए जाए या जो नजराने चढ़ाए जाए गैरुल्लाह के नाम से, अल्लाह के सिवा किसी के भी नाम से जो चढ़ाए जाए वो हराम किया अल्लाह ताला। मजबूरी हो तो बात दूसरी है। अरे जी फरमाया और क्या करेगा, अच्छा हदीस में भी कुछ चीजें मना है और इसके साथ साथ ये बताया वो कद फसला लकुम मा हर्रम अलैकुम, अल्लाह ने खोल खोल के बता दिया है इन हजारों लाखों करोड़ों चीजों में से कितनी चीजें हराम है। इसका मतलब ये है जो हराम है वो हमने बता दी, हलाल तो सभी है। क्या कर्म है अल्लाह का, जरा सोचिए, सारी दुनिया आपके हवाले करके कहता है ये चंद चीजें इनसे बचो, और अगर इससे भी इंसान नहीं बचता है तो उसको उसकी बदनसीबी है। तो कहा हमने तो खोल के बयान कर दिया है कि क्या हराम है, बाकी सब हलाल है, इससे दुनिया से तुम फायदा उठाओ। तो मेरे दोस्त और साथियों एक बात तो ये कुरान ये कहता है कि ये दुनिया ऐसी होनी चाहिए जिसमें हर शख्स को इससे फायदा उठाने का मौका मिले। किसी का यहां के वसायल वजाय कब्जा कर लेना और ऐसे हालात पैदा कर लेना कि दूसरा इंसान से फायदा ना उठा सके, ये गैर इंसानी बात है, गैर इस्लामी बात है और किसी को असल में इसका हक हासिल नहीं है। कभी तो कानून के जरिए कुछ चीजों पर कंट्रोल किया जाता है और कभी आदमी ऐसे हालात पैदा कर देता है कि दूसरा से फायदा ना उठा सके। कहा कि दोनों बातें गलत है। इसके साथ एक बात यह कही कि इस दुनिया से तुम फायदा उठाओगे, उठाने का तुम्हें हक है और हर शख्स को हक है, लेकिन याद रखो दुनिया हासिल करने में गलत तरीके ना इस्तेमाल करो। कुरान ने जगह कहा वला ताकुलू अमवालकुम बैनकुम बिल बातिल, अपने माल बातिल तरीके से ना खाओ। देखिए कहना तो ये चाहिए था ना, कौन माल अपना माल बातिल तरीके से खाता है, कहना ये चाहिए था कि दूसरे का माल गलत तरीके से मत खाओ, लेकिन कहा गया अपना माल गलत तरीके से ना खाओ।
अगर इंसान को ये एहसास हो जाए कि जिस तरह मैं समझ रहा हूं कि मेरा माल मेरा है, इस पर मेरा कब्जा होना चाहिए, इसमें मेरा तसर्रुफ होना चाहिए, जैसे चाहे मैं इसे इस्तेमाल करूं, इस पर किसी दस दराजी किसी की दस दराजी का हक नहीं होना चाहिए है, ऐसे ही वो दूसरे के माल को भी समझने लगे तो समझिए कि दुनिया के अंदर जो बिगाड़ है वो खत्म हो जाएगा। तो कहा कि दूसरे का माल खाते हो तो अपना माल खाते हो तुम। हमने ये समझा कि जो चीज मेरे पास है वो तो मेरा माल है, वो दूसरे का माल है, उसके साथ जो भी रवैया चाहे मैं इख्तियार कर सकता हूं। लेकिन कुरान ने कहा नहीं, ये तुम्हारा माल है जो उसके पास है, और तुम्हें उसके साथ वही रवैया इख्तियार करना चाहिए जो अपने माल के साथ तुम करते हो। क्या तुम इस बात को पसंद करते हो कि तुम्हारे माल पर दूसरे का कब्जा हो जाए और दूसरा अपने तसर्रुफ में उसे ले ले, नाजायज तरीके से उसे हासिल कर ले, तो फिर दूसरे के माल के बारे में ये रवैया तुम क्यों इख्तियार करते हो? कहा कि गलत तरीके से दूसरे का माल ना खाओ, उसे भी अपना माल समझो। और गलत तरीके क्या है वो भी कुरान में हदीस में बताए गए। फर्ज कीजिए कोई चोरी करता है, कोई रिश्वत लेता है, कोई धोखा देता है, फिरे से काम लेता है, या नाजायज चीजें इस्तेमाल करके पैसा हासिल करता है, शराब की भट्टी चला रहा है या कोई और काम कर रहा है, रिश्वत दे रहा है, इसमें इससे का सवाल नहीं कि चीज मुझे पसंद है या नहीं है, या हम दोनों मुत्तफिक हो गए हैं, ये सरासर गलत बात है इस्लाम के नजदीक। गलत काम के लिए अगर दो आदमी मुत्तफिक होकर करें तब भी वो गलत है। रिश्वत देने वाला और लेने वाला दोनों मुत्तफिक होकर ही रिश्वत देते और लेते हैं, या कोई गलत काम करने वाला कभी दोनों मिलके ही करते हैं, कहा इससे भी कोई चीज सही नहीं हो जाती। तो फरमाया कि दूसरे के माल को अपना माल समझो और फिर इसके साथ मामला करो। मेरे दोस्तों और साथियों, आज दुनिया के अंदर जो बिगाड़ देख रहे हैं ना हम और आप, ये इसी वजह से है कि हमने दूसरे के माल को दूसरे का समझा और उस पर कब्जे करने को जायज समझा। ये जो करप्शन की बातें आप करते हैं, ये जो घपले हैं, और कुछ लोग दौलत सिमेट रहे हैं और अमीर अमीर तर होता जा रहा है और गरीब गरीब तर होता जा रहा है, और ये कहा जाता है कि खते इफलास से नीचे जिंदगी गुजार रहे हैं, पॉवर्टी लाइन से नीचे इंसान आ गया है, ये क्यों है? इसलिए कि जिसके पास माल है वो समझ रहा है कि मेरा माल है, और जिसके पास नहीं है उसका पास भी उसका माल भी मेरे पास आ जाना चाहिए। अगर वो समझता कि उसका माल भी महफूज रहना चाहिए तो ये रवैया इख्तियार ना करता। तो फरमाया ये तरीका इख्तियार करो कि तुम्हारा माल जो है वो गलत तरीके से इस्तेमाल, गलत तरीके से ना हासिल करो, अगर ये हासिल करोगे तो तबाह हो जाएंगे। एक जगह फरमाया गया ये तरीका ना इख्तियार करो कि माल खाने के लिए रिश्वत दो, हाकिमों के पास पहुंच जाओ, मुकदमा जारी करो। तो उसमें यही होगा, मुकदमे में कोई भी शख्स जिसका वकील अच्छा होगा वो कामयाब हो जाता है। अगर वो कामयाब हो गया, फर्स्ट भी किसी की जमीन है, आपका अच्छा वकील था, लड़ने का हासिल कर लिया, जिसकी वजह से वो जमीन आपकी हो नहीं जाएगी, वो उसी की रहेगी, और जब तक आप उससे फायदा उठा रहे हैं हराम माल खा रहे हैं, आप अपने बच्चों को हराम जमीन दे के जा रहे हैं, आप खबर के साथ कह तो सकते हैं मुकदमा में जीत गया लेकिन दूसरे की जमीन हासिल किया। जो अच्छी गुफ्तगू करेगा मैं उसका फैसला करूंगा, लेकिन अगर वो जमीन उसको चीज उसकी नहीं है तो याद रखो जहन्नम के आग उसके हवाले कर रहा हूं। तो दोनों आदमियों का अल्लाह के रसूल की जमीन हमारी है, जिसे चाहे दोनों तरफ कहता है कि यह बात कि माल हासिल करने के लिए तुम गलत रास्ता इख्तियार करो, मुकदमा जारी करो, अब बेहतर से बेहतर वकील हासिल करने की कोशिश करो, तो गलत तरीके से जो माल आया
कौन जज को मुतासिर कर सकता है और कौन बेहतर तरीके से बात कर सकता है। कुरान ने कहा कि तीसरी बात ये कुरान ने बताया कि ये रास्ता इख्तियार करोगे कि दुनिया के दराम नहीं रहेगा, सुकून नहीं रहेगा। इसके साथ एक बात और कि जो माल आए तुम्हारे पास उसमें समझो कि दूसरे का और किस तरह
उसका हक अदा किया जाए, इसकी तरफ हमारी तवज्जो नहीं होती। अल्लाह ताला से दुआ है जो बात रास्ते में ही उन पर याद करने उन पर अमल करने की मुझे भी तवफीक दे और आपको भी।